इम्पॉसिबल, एक और बार देखता हूँ। अरे भाई ये कैसे हो सकता है? अरे इस वाले वीडियो में इन्होंने ओ नो नो ये वाला साउंड इफेक्ट तो डाला ही नहीं। मुझे तो लगता है वीडियो ये वाली दीदी एडिट करती होगी, तभी नीचे गिरने के बाद जो इनका उल्टा दिमाग था वो सीधा हो गया और इन्होंने इस वाले वीडियो में वो वाला साउंड इफेक्ट नहीं डाला। फिर से नीचे गिर गई थी क्या? इतना मुश्किल से दिमाग सीधा हुआ तब फिर से उल्टा हो गया। बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।